हे गाइस, वेलकम टू फर्स्ट वन अगेन। आज मैं आपको बताने वाली हूँ बच्चों की सर्दी भगाने का एक बहुत ही सिंपल, बहुत ही असरकारक नुस्खा जो बरसों से चला आ रहा है। आप उसको दादी माँ का नुस्खा बोल सकते हो। और ये है लहसुन और अजवाइन की पोटली। इससे बहुत ही राहत मिलती है बच्चे को सर्दी या खांसी में। इसको बच्चे को सिर्फ सूंघाना होता है या फिर बच्चा जहाँ पे भी सो रहा है उसके आसपास रख देना होता है, या फिर नहीं भी सो रहा है तो भी उसके आसपास रख के या उसको सूंघा के उसकी सर्दी में उसको बहुत ही राहत दी जा सकती है। शिवन्या को एक बार जब सर्दी हुई थी, मुझे याद है दोपहर को मैंने उसके पास में ये पोटली रख दी थी और शाम तक यकीन मानिए उसकी सर्दी लगभग 70 से 80% कम हो गई थी। उसको काफ़ी राहत मिली थी। नाक से सारी पूरी उसकी सर्दी वगैरह निकल गई थी। लहसुन और अजवाइन जो होता है उसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है और उसकी खुशबू इतनी स्ट्रांग होती है जिसकी वजह से बच्चे के गले में जो भी कंजेशन होता है या छाती में जो भी कफ भरा हुआ होता है वो निकल जाता है और उससे बच्चे को बहुत आराम मिलता है। तो मैं आपको बताने वाली हूँ ये पोटली कैसे बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। यहाँ पे मैंने लहसुन की 4 बड़ी कड़ियाँ ली हैं जिसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में काटा है ताकि उसकी खुशबू अच्छे से फैले। ये 1 टेबल स्पून जितना अजवाइन लिया है मैंने और एक साफ कपड़ा कॉटन का। अभी मैंने गैस पे तवा गरम होने के लिए रख दिया है। तवा जब गरम हो जाएगा तब मैं उसमें लहसुन की कलियाँ डालूंगी जिसको मैं थोड़ी देर के लिए सौटे कर लूँगी। मैंने लहसुन की कलियाँ तवे पे डाल दी है। इसको बहुत थोड़ी देर के लिए हम सौटे करेंगे। इसको ज़्यादा देर तक नहीं रखना है वरना ये जल सकते हैं। ज़्यादा ब्राउनिश हो जाएगी तो अच्छा नहीं रहेगा। एकदम थोड़ा सा, लगभग आधी मिनट के लिए ही अगर आप इसको सेकेंगे तो भी चलेगा। जब ऐसा लगे कि लहसुन की खुशबू आने लगी है तब आप इसको गैस पर से उतार लीजिए। अब देखिए लहसुन का कलर थोड़ा बदल गया है, इसकी हल्की हल्की खुशबू भी आने लगी है। अब मैं इसको गैस पर से उतार दूंगी। अजवाइन को मैं तवे पर सेक रही हूँ। जब तक इसकी अच्छी खुशबू छूटती है तब तक आपको इसे सेकना है। लगभग मीडियम फ्लेम पे आप गैस रखेंगे तो चलेगा। ज़्यादा देर तक इसको मत सेकिए वरना ये जल सकता है। इसको चलाते रहिए बीच बीच में कल था ताकि ये जले ना। अजवाइन के अच्छी खुशबू आने लगी है, इसका मतलब कि ये सिक चुका है। तो मैं अब गैस ऑफ कर देती हूँ और इसको भी मैं कॉटन के कपड़े में निकाल लेती हूँ। तो ये अजवाइन भी कॉटन के कपड़े में मैंने निकाल दिया है। अब इसको थोड़ा ठंडा होने दूंगी, उसके बाद मैं इसकी पोटली बना दूंगी। तो अजवाइन और लहसुन ठंडा हो चुका है और मैंने उसकी इस तरीके से पोटली बना ली है। तो ये था लहसुन की और अजवाइन की पोटली बनाने का तरीका। इसको आप बच्चे को सूंघाते रहिए थोड़ी थोड़ी देर में। जब भी आप उसको सूंघाएं तो हाथ में घिस के सूंघाएं ताकि उसकी खुशबू अच्छे से बच्चे तक पहुंच पाएगी। और एक बात का और भी ध्यान रखिए कि बच्चा उस पोटली को मुंह में ना डाले क्योंकि उससे उसको जलन हो सकती है। लहसुन की वजह से उसको डिस्कम्फर्ट फील हो सकता है। तो बने तब तक फ्रेश पोटली ही बनाइए। ज़्यादा से ज़्यादा 2 दिन ही आप इसको चलाइए ताकि उसकी खुशबू वगैरह है वो फ्रेश बच्चे को मिलेगी। ये पोटली कई बार बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। समझिए हमारा नाक वगैरह बंद हो गया है तो हम भी अगर इसको सूंघेंगे तो ज़रूर से हमारा नाक खुल जाएगा और ये बहुत ही फायदेमंद होती है। तो ये था आज का नुस्खा। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर काम में आएगा। जिस किसी को भी ज़रूरत है उसे ज़रूर वीडियो शेयर करिए और लाइक करिए। और अगर आप पहली बार देख रहे हैं हमारे चैनल को तो ज़रूर से सब्सक्राइब करिए ताकि आप आने वाले अगले वीडियोज़ भी देख पाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड डू टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ।